रवा और रेवती। खिड़की के बाहर बादलों का एक झुंड बारिश की रिमझिम बूंदों को सहेजने में एक तरफ व्यस्त है, तो वहीं दूसरी तरफ खिड़की पर बैठी एक मासूम सी लड़की जिसका नाम रेवती है, वो अपने सुरों में व्यस्त किसी से बातचीत करती हुई गुनगुना रही है कि न रवा कहिए न सजा कहिए। अपनी लहराती जुल्फों को अपने कोमल हाथों के स्पर्श से कुछ बात कह रही हो, जैसे उसके मन के मधुर कंठ से निकलते वो राग के सुर किसी के पास आने की ख्वाहिश जाहिर कर रहे हैं। इश्क में मशगूल रेवती अपने प्रेमी से बात कर रही है। मोहब्बत की गलियों में उसके इंतजार में किए हुए सब्र की दास्तां अपने सुर संगम से बता रही है और अपने प्रेमी से कह रही है कि मुझे कुछ बुरा कहिए, ताकि मेरे इश्क का सब्र बंधन से मुक्त हो सके। वो इश्क की गलियों में फिर से प्रेमिका बनकर रिमझिम बारिश की बूंदों में झूम सके, अपने पैरों की नई पहनी पाजामे की छन छन सुन सके, अपने बालों पर लगे गुलाब की महक को पहचान सके और गुनगुना सके कि कहिए कहिए मुझे कुछ बुरा कहिए। रेवती यही गुनगुनाती हुई बारिश में भीग रही है और बारिश की रिमझिम बूंदें उसके इश्क के स्पर्श से होकर उसकी जुल्फों, उसके हाथों और खूबसूरत आंखों तक जा रहे हैं और उसे मोहब्बत के नए पैगाम तक पहुंचा रहे हैं। बारिश और रेवती का सुरसंगम शायद प्रेमी और प्रेमिका रहे होंगे, तभी तो वो रेवती का सब्र जानते हैं और उसे प्रेम की आशाओं में भिगो रहे हैं। बारिश की बूंदें और रागों का सुरसंगम भी तो अपने मिलन में कितना सब्र करता है। तो क्या रेवती का सब्र इतना गहन नहीं कि उसे प्रेमी के मिलन का सुख संदेश ही ना मिले? यही सोचते हुए रेवती अपने पाजामे की छन छन से दूर एक पेड़ के नीचे आ पहुंची। अनजाने में ही सही, लेकिन ये वही पेड़ है जहां उसकी अपने पहले प्रेमी से पहली दफा मुलाकात हुई और बिछड़न के वक्त जहां रेवती के प्रेमी ने उसे वापस लौट आने का वादा किया। रेवती कुछ दूर बैठकर बारिश की बूंदों को निहार रही है, बारिश के शोर में पीछे चल रहे उस मधुर राग को सुन रही और गवाह बन रही है उस पल का जब प्रेमी और प्रेमिका प्रेम के राग में एक अरसे बाद भेंट कर रहे होते हैं। रेवती भी इंतजार कर रही है अपने प्रेमी का, अपने इश्क की गलियों में, बारिश और सुरसंगम की चौखट पर। रेवती इंतजार कर रही है और गुनगुना रही है कि न रवा कहिए न सजा कहिए, कहिए कहिए मुझे कुछ बुरा कहिए।